सुलेमान के सुरिष्टगीत अध्याय दो मैं शारोन देश का गुलाब और तरायों में का सोसन फूल हूँ जैसे सोसन फूल कटिले पेड़ों के बीच वैसे ही मेरी प्रिया और योतियों के बीच में है जैसे सेब का व्रुक्ष जंगली व्रुक्षों के बीच में वैसे ही मेरा प्रेमी और जवानों के बीच में है मैं उसकी चाया में हर्शित होकर बैठ गई और उसका फल मुझे खाने में मीठा लगा वह मुझे दाखमदू पीने के घर में ले आया और उसका जो जंडा मेरे हूपर फुहराता था वह प्रेम का था मुझे सुखी दाखों से संभालो सेव खिला कर बल दो क्योंकि मैं प्रेम में विवश हूँ उसका बाया हाथ मेरे सीर के नीचे है वह अपने दहिने हाथ से मुझे आलिंगन कर रहा है हे यरुशलेम की पुत्रियों मैं तुमसे चिकारियों और मैदान की हरनियों की शपत धरा कर कहती हूँ कि जब तक प्रेमी आपसे न उठे तब तक उसको न उसकाओ न जगाओ मेरे प्रेमी का शब्द सुन पड़ता है देखो वह पहाड़ों पर कूटता और पहाड़ियों पर फानता हुआ आता है मेरा प्रेमी चिकारे वाजवान हरीन के समान है देखो, वह हमारी भीत के पीछे खड़ा है और खिड़कियों से जाकता है और जंजरी से ताकता है मेरा प्रेमी मुझसे कह रहा है हे मेरी प्रिया, हे मेरी सुंदरी उठ कर चलिया क्योंकि देख कि जाड़ा आता, मेहत छुट गया और जाता रहा है पुत्वी पर फूल दिखाई देते है चिडियों के बोलने का समय आप होचा है और हमारे देश में पिंडुक का शब्द सुनाई देता है अंजीर पकने लगे है और दाखलताय फूल रही है और सुगंदर दे रही है हे मेरी पिया हे मेरी सुन्दरी ऊट कर चलिया हे मेरी कबूतरी हे पहाडों की दरारों और चड़ाई की जड़ी में रहने वाली अपना मुख मुझे दिखला अपना बोल मुझे सुना क्योंकि तेरा बोल मीठा और तेरा मुख अती सुन्दर है जो छोटी लोमडिया दाक की बारियों को बिगारते हैं उन्हें पकड़ लो क्योंकि हमारी दाक की बारियों में फुल लगे है मेरा प्रेमी मेरा है और मैं उसकी हूँ वह अपनी भेड वक्रिया सोसन फूलों के बीच में चराता है जब तक दिन का ठंडा समय ना आए और छाया लंबी होते होते मिट न जाए तब तक है मेरे प्रेमी फिर और उस चिकारे वाजवान हरिनी के समान बन जो बेतेर के पहाडों पर फिरता है अध्याए तीन सुलिमान के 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 सुलिमान शारोन देश का गुलाब और तरायों में का सोसन फूल हूँ जैसे सोसन फूल कटिले पेड़ों के बीच वैसे ही मेरी प्रिया और योतियों के बीच में है जैसे सेब का व्रुक्ष जंगली व्रुक्षों के बीच में वैसे ही मेरा प्रेमी और जवानों के बीच में है मुझे दाखमदू पीने के घर में ले आया और उसका जो जंडा मेरे हूपर फुहराता था वह प्रेम का था मुझे सुखी दाखों से संभालो सेव खिला कर बल दो क्योंकि मैं प्रेम में विवश हूँ उसका बाया हाथ मेरे सीर के नीचे है वह अपने दहिने हाथ से मुझे आलिंगन कर रहा है हे यरुशलेम की पुत्रियों मैं तुमसे चिकारियों और मैदान की हरनियों की शपत धना कर कहती हूँ कि जब तक प्रेमी आप से न उठे तब तक उसको न उसकाओ न जगाओ